तलवार गिरी थी, जहाँ पर दुर्गा माता की तलवार गिरी है, वहाँ से एक नदी की धारा निकली। उस नदी का नाम अस्सी नदी, क्योंकि दुर्गा माता की तलवार का नाम अस्सी था, इसलिए उस नदी का नाम अस्सी नदी और इस घाट का नाम अस्सी घाट नाम रखा गया, जो कि हमारा पहला घाट है। हमारा प्रारंभ में अस्सी नदी, वरुण और अस्सी के संगम से वाराणसी नाम दिया गया, लिखा हुआ है। सब लोग घाट का सीधे देखिए, और ये ग्रीन हरी लेजर लाइट है, ठीक है, इसके माध्यम से घाट को दिखाएंगे। सब लोग घाट के लेजर लाइट देखिए, हरी लाइट दिख रहा है। ये तुलसीदास जी का घर है, यहाँ तुलसीदास जी रहा करते थे। यहाँ रहे उन्होंने रामचरितमानस की रचना की, और इनकी मृत्यु में इसी घर में तुलसी घाट प्रमुख घाटों में से एक है। और इसके बाद के सामने भदैनी घाट, भदैनी जो कि काशी का सबसे पुराना स्थान माना जाता है, भदैनी घाट नाम दिया गया है। और सब लोग ये बड़े वाले 3 टैंक देख रहे हैं, आजादी के बाद इन टैंकों को बनाया गया है कि शहर में पानी को सप्लाई करने का कार्य करते हैं भदैनी घाट। और इसके बाद के सामने जानकी घाट, जानकी किन्हें कहते हैं? सीता माता। क्या सीता माता का प्राचीन मंदिर स्थित है, बोले सीता मैया की। इसके बाद के सामने माता नंदमयी घाट, के सामने माता नंदमयी घाट। माता नंदमयी जी की बांग्लादेश की एक बहुत प्रसिद्ध संत महिला थी, उनके द्वारा इसी घाट के ऊपर में एक अस्पताल और एक आश्रम बनवाया गया है माता नंदमयी के नाम से, जो कि दोनों मुफ्त में चलता है, फ्री में चलता है, इसलिए घाट का नाम उनके नाम पर रखा गया है माता आनंदमयी घाट। और इसके बाद के सामने जैन घाट, सब लोग सामने की जैन घाट। सब लोग जैन धर्म के बारे में जानते हो, जो कि हिंदू धर्म में ही आता है। यहाँ जैन धर्म के 7वें तीर्थंकर श्री पार्श्वनाथ जी का जन्म स्थल है, और ऊपर उनकी मंदिर स्थापित है जैन घाट। और इसके बाद के सामने श्री निषाद राज घाट है। श्री निषाद राज जी जो प्रभु श्री रामचंद्र जी को अपनी नाव द्वारा उस पार किए थे, जहाँ ऊपर में श्री निषाद राज जी का प्राचीन मंदिर स्थित है, निषाद राज घाट। और इसके बाद के सामने पंचकोट घाट, या प्रभु घाट जिसे कहा जाता है, बंगाल के राजा का महल, राजा सिंह देव द्वारा बनवाया गया पंचकोट घाट। इसके बाद में सब लोग सामने वाला किला देखिए, आगे वाला लाल वाला किला जहाँ लाइट जला है, सब लोग सामने वाला किला देखो। ये सामने चित सिंह घाट, ये काशी के राजा का महल है, काशी के तीसरे राजा का महल, राजा चित सिंह। यहीं पर सरकार द्वारा लेजर लाइट शो कराई जाती है देव दीपावली दिन पर कार्तिक पूर्णिमा को, जो कि बहुत फेमस है, लोग उसे देखने आते हैं। और राजा का दूसरा किला स्थित रामनगर में आते 3 किलोमीटर की दूरी पर है, जो कि म्यूजियम में आप चाहे तो घूम सकते हैं, चित सिंह घाट। और इसके बाद में सामने की निरंजनी घाट, या महानिर्वाणी पंचायती अखाड़ा इस घाट का नाम कहा जाता है। इस घाट के ऊपर में एक प्रसिद्ध फेमस पंचायती अखाड़ा स्थित है। इस पंचायती अखाड़ा में जो नागा साधु संत लोग होते हैं, जब उनके बीच में किसी प्रकार का मतभेद हो जाता है किसी बात को लेकर, चीज को लेकर, तो ऊपर में शिष्य की पंचायत बैठाई जाती है, जो लोग सुनने के लिए जाते हैं, देखने के लिए जाते हैं। और इसके बाद के सामने शिवाला घाट, राजा बलवंत सिंह द्वारा 17वीं शताब्दी में बनवाया गया शिवाला घाट है, शिव जी का घर शिवाला घाट। ये काशी के पहले राजा का महल है। और इसके बाद में सब लोग सामने वाला देखिए, और ये वाला घाट हनुमान घाट, या हनुमान जी ने तुलसीदास जी को दर्शन दिए थे, इसलिए घाट नाम पड़ा हनुमान घाट। और इस संतों का आश्रम है। इसके बाद के सामने कर्नाटक घाट है, कर्नाटक के राजा का राजा कृष्ण राजेंद्र मोडियर द्वारा बनवाया गया कर्नाटक घाट। इसके बाद के सामने घाट कभी चिताएं चल रही है, ये कौन सा घाट है किसी को पता है? ये हरिश्चंद्र घाट है। यही राजा हरिश्चंद्र जी कार्य करते थे चिताएं जलाने का। जब उन्होंने अपना सब कुछ राजपाट दान में दे दिया था, तो वो यहाँ कार्य करने लगे थे। इस घाट को आदि मणिकर्णिका घाट भी कहा जाता है। इस घाट के बारे में एक सवाल पूछते हैं, हरिश्चंद्र घाट के बारे में पूछते हैं, हरिश्चंद्र घाट पर कभी कभी बीच में चिताएं बंद हो जाती, बुझ जाती है, और मणिकर्णिका घाट में 24 घंटे चिताएं जलती रहती है, तो इसका कारण पूछते हैं। इसके बाद में सब लोग सामने वाला घाट के पीला वाला घाट, केदार घाट, सामने पीला वाला घाट है, सब लोग देख रहे हैं, ये केदार खंड है। सब लोग ध्यान देंगे, सब लोग इस साइड देखेंगे। केदार घाट के नगर में जिनकी मृत्यु होती है, सब लोग इस साइड देखेंगे। केदार घाट के नगर में जिनकी मृत्यु होती है, जहाँ तक काशी की सीमाएं, जहाँ तक काशी, इस नगर में जिनकी मृत्यु होती है, वो जाते हैं हरिश्चंद्र घाट। और केदार घाट के इस नगर में जिनकी मृत्यु होती है, इस नगर में जिनकी मृत्यु होती है, वो जाते मणिकर्णिका घाट। और जो काशी के बाहर जिनकी मृत्यु होती है, यदि वो अपनी चिता जलाना चाहे काशी में मोक्ष प्राप्ति के लिए, तो हरिश्चंद्र घाट नहीं जा सकते, उन्हें मणिकर्णिका घाट ही जाना होगा। इसलिए हरिश्चंद्र की अपेक्षा मणिकर्णिका घाट। और इसके बाद के सामने राजा घाट, के सामने राजा घाट है, पुणे के राजा पेशवा द्वारा सन 1800 में बनवाया गया है राजा घाट।
स्वामी के बबुआ पांडे घाट या फिर पांडे घाट इस घाट का नाम कहा जाता है। इस घाट के ऊपर में एक प्रसिद्ध प्राचीन अखाड़ा स्थित है जहाँ कुश्ती की जाती है, पहलवानी की जाती है। यहाँ बहुत प्रसिद्ध पहलवानी की जाती थी। बबुआ पांडे नामक पहलवान जो है उनके ही नाम पर इस घाट का नाम रखा गया है, बबुआ पांडे घाट या फिर पांडे घाट। और इसके बाद में सभी के सामने किला देखिए महल की नाम तो देख रहे सामने तिब्बतिया घाट, बिहार के राजा का महल, महाराज तिब्बतिया का महल, तिब्बतिया